नमस्कार, हमारा नाम है अमित यादव, यादव डेयरी फार्म, मखसूमगंज, जिला अयोध्या। और सभी किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी गाय आज दिखाएंगे। बहुत ही शानदार गाय। और जिस किसान भाइयों को लेना होगा दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, जो यादव डेयरी फार्म, मखसूमगंज, जिला अयोध्या। नमस्ते, आ चुके हैं यादव डेयरी फार्म, मखसूमगंज, जिला अयोध्या। और सभी किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी गाय मौजूद टाइम पर उपलब्ध करेंगे। बहुत ही शानदार सी गाय। चली जाए और सभी गाय सेल होने के लिए यहाँ मौजूद टाइम पर उपलब्ध है। सभी गायों के बारे में पहले आपको गाय दिखा दें, कैसी गाय यहाँ मौजूद टाइम पर उपलब्ध है। और किसान भाइयों को बताना चाहते हैं यहाँ बहुत ही अच्छी गाय उपलब्ध है। जिस किसान भाइयों को लेना होगा दिए गए नंबर पर संपर्क करें। यादव डेयरी फार्म, मखसूमगंज, जिला अयोध्या पड़ता है। बहुत ही अच्छी गाय यहाँ मौजूद टाइम पर उपलब्ध है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार सी खोल के हाँ खोले दो ये वाली पहला बाछी दांत में दो और बच्चा भी दे दिया इसने। बच्चा दिया है। बहुत ही खूबसूरत स्ट्राडर की गाय है। बहुत ही शानदार सी। थोड़ा डर रही है, बिना नई जगह पर आई हुई है इसलिए डर रही है। बहुत ही शानदार सी। यो बच्चा निकाले बड़ी वाली। निकाल। ये भी बच्चा दिया, अभी दांत में दो। ये भी है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी, बहुत ही शानदार सी, बहुत ही खूबसूरत। अडर की बनावट बहुत ही अच्छी, बहुत ही घुमा। और बच्चा दिया इसने। बहुत ही शानदार सी गाय है। अभी दो दांत में, बहुत ही खूबसूरत। और बच्चिया दिया इसने। बहुत ही शानदार सी गाय है। बहुत ही खूबसूरत। ये बच्चा देने वाली है। पहला बाछी, अभी दांत में दो। बहुत ही खूबसूरत एक्स्ट्रा आर्डर की 30 लीटर प्लस में है। बहुत ही शानदार सी गाय है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी। क्वालिटी में तो कोई कमी ही नहीं इसमें। बहुत ही खूबसूरत है। अडर की बनावट बहुत ही अच्छी। देख लीजिए, बाट भी बहुत प्यारा इसका है। बहुत ही शानदार सी। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी। अभी बच्चा देने में समय है इसमें 7-8 दिन का समय है। बहुत ही खूबसूरत गाय है। बहुत ही अच्छी गाय है। एक गाय हमारे पास गिरी लेंडो है। बहुत ही खूबसूरत है। बच्चा देने में समय इसमें भी 7-8 दिन का। दांत में 4, सेकेंड बार में। बहुत ही खूबसूरत। अडर की बनावट बहुत ही अच्छी है इसकी। और बाढ़ भी 4-4 अंगुल पे दूर है। बहुत ही खूबसूरत, देख लीजिए। और राठी का क्रॉस ब्रीड में है इसमें। बहुत ही शानदार। बाढ़ भी बहुत प्यारा है इसका। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी गाय। क्वालिटी में तो कोई कमी ही नहीं इसमें। और ये 20 लीटर की प्लस ही रहेगी हमेशा। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार सी गाय है। अरे मर रील बटवा देखा, बटवा बहुत ही खूबसूरत। देखो आडा देखिए कितना प्यारा आडा लिए है। एक एचएफ गाय दिखाने जा रहे हैं। दोनों एचएफ बहुत ही शानदार है। 30 लीटर प्लस में है दोनों। इसमें क्वालिटी तो कोई जवाब ही नहीं है क्वालिटी के बारे में।
बहुत ही खूबसूरत और अडर की बनावट ही बहुत ही अच्छी है। गाय की तो क्या बात करें, बहुत ही क्वालिटी में तो कोई कमी ही नहीं। इतनी गाय हमारे पास इस समय मौजूद टाइम पर उपलब्ध है कि आदमी भी हमारे परेशान हो चुके हैं। हम सब 30-35 गाय है सेल होने के लिए। बहुत ही शानदार सी गाय है और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार सी गाय, बहुत ही अच्छी है भी। देख लीजिए, बाट भी बहुत प्यारा है इसका। दांत में 4 सेकंड बार में, बहुत ही खूबसूरत। अडर की बनावट बहुत ही अच्छी है। बच्चा देने में समय है 7-8 दिन का। देख लीजिए, अभी से अडर आना शुरू हो गया इसका। बहुत ही शानदार सी गाय है। दरिया घुमा दो भैया। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी गाय है ये भी। और जितनी गाय हमारे पास मौजूद टाइम पर उपलब्ध है, एक से बढ़कर एक गाय है। और कीमत की जानकारी जैसे लेना चाहते हैं तो हमारा मोबाइल नंबर है 9793238407 और दूसरा मोबाइल नंबर है 9695136500। बहुत ही खूबसूरत गाय है ये भी, बहुत ही अच्छी गाय है। क्वालिटी में कमी ही नहीं है इसमें। बहुत ही शानदार सी, बहुत ही शानदार इसमें, बहुत ही खूबसूरत। अडर की बनावट बहुत ही अच्छी है। जितनी गाय है मौजूद टाइम पर सब बहुत ही अच्छी अच्छी गाय यहाँ है। और किसान भाइयों को बताना चाहते हैं, हमारे यहाँ 50,000 से लेके 1,20,000 तक मौजूद टाइम पर गाय उपलब्ध है इस समय। और दूध में बात करें तो 20 लीटर से लेके 35 लीटर दूध की गाय यहाँ मौजूद टाइम पर उपलब्ध मिल सकती है। आप कभी भी आ सकते हैं। गाय यहाँ हरदम 15-20 उपलब्ध रहती हैं और दूसरे तीसरे दिन गाड़ी आती रहती है। एक गाय ये भी देख लीजिए, पहला बाछी, दांत में 2, बहुत ही खूबसूरत। ऐसी गाय हमेशा आती रहती है। देख लीजिए सब किसान भाइयों, क्रॉस ब्रीड में जर्सी, एचएफ, जिस ब्रीड में चाहेंगे उस ब्रीड में गाय यहाँ मौजूद टाइम पर उपलब्ध मिल जाएंगी। और किसान भाइयों से बताना चाहते हैं, यहाँ चाहे जब आप आइए गाय हमेशा रहती हैं। ये भी बहुत ही अच्छी गाय है, बहुत ही शानदार। अडर की बनावट बहुत ही अच्छी, बहुत ही खूबसूरत। और किसान भाइयों से बताना चाहते हैं, देख लीजिए गाय साहिवाल गाय है, इसका दाम है 55,000। ये गाय है, इसका दाम है 65,000। दूसरे नंबर पर ये वाली गाय है, इसका 55,000 दाम है। ऐसे ऐसे गाय यहाँ मौजूद टाइम पर बहुत ही अच्छी अच्छी गाय है।